बिसम लसला वाला बाद दुनिया में इंसान के लिए बहुत सारी कीमती चीज़ें हैं मिसाल के तौर पर इंसान का माल दौलत घर गाड़ी दुकानदारी तिजारत ये वो सारी चीज़ें हैं जिसको इंसान अपने लिए बहुत ज़्यादा कीमती समझता है लेकिन एक चीज़ जो इन सब से ज़्यादा कीमती है वह है इंसान की अपनी ज़िंदगी यही वजह है कि इंसान अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए इन तमाम चीज़ों को दाव पे लगाने के लिए तैयार हो जाता है कि किसी न किसी तरह मेरी ज़िंदगी बच जाए बाकी सब खैर है और ये बात हकीकत भी है इंसान की ज़िंदगी नहायत ही कीमती चीज़ है क्यों क्योंकि ये ज़िंदगी इंसान को दुनिया में सिर्फ़ एक बार मिलेगी ये को ऐसी चीज़ नहीं है कि एक बार ज़ाया हो गई या ख़त्म हो गई कोई बात नहीं खैर है दोबारा मिल जाएगी नहीं जिंदगी किसी को दोबारा नहीं मिलेगी सिर्फ़ एक मरतबा अगर ये ज़िंदगी ख़त्म हुई रूह जिसम से निकल गई जान निकली मौत का प्याला पी लिया तो बस फिर चाहे कोई वजी हो चाहे कोई बहुत बड़ा ताजर हो चाहे कोई बहुत बड़ा डॉक्टर हो चाहे कोई बहुत बड़ा बिजनेस मैन हो कोई भी हो अगर ये रूह जिसम से एक बार निकल गई जिंदगी का अख्ताम हो गया फिर दोबारा किसी को ये मौका नहीं मिलेगा तो मोहतर भाइयों और ये बात हम सब जानते हैं कि एक मरतबा जिंदगी खत्म होने के बाद दोबारा जिंदगी नहीं मिलेगी लेकिन शायद अमली तौर पर हम इस बात को भूल चुके हैं यही वजह है कि आज हमें ये जिंदगी जाया होती हुई नजर आ रही इतनी कीमती चीज जो दोबारा नहीं मिलेगी इतनी कीमती चीज को इस जिंदगी को हम जया कर रहे हैं बाद लोग महज शक शुबे पे अपनी जिंदगी को ज़ाया कर सारा दिन सारी जिंदगी बस दूसरों पे शक करते रहे कभी उस पे शक कभी वो शुबा कभी वो शक कभी वो शुबा और ज़िंदगी ज़ाया कर रहे हैं कुछ लोग लड़ाई झगड़े में पड़कर कर ज़िंदगी को ज़ाया कर रहे हैं घर में लड़ाई हमसायों से लड़ाई बाहर मोहल्ले में लड़ाई गली वालों से लड़ाई दुकान वालों से लड़ाई रिश्तेदारों से बहन भाइयों से अजीज़ वकारब से हर वक़्त लड़ाई झगड़ा लड़ाई झगड़ा साल हर साल से लड़ते झगड़ते ज़िंदगी का अख्ताम कर लेते इस तरह बाज़ लोग अपने ख्वाहिशात की तकमी लंबी लंबी उम्मीदें बांध ली लंबी लंबी ख्वाहिश ना ख़त्म होने वाली ख्वाहिश और इनमें पढ़ के अपनी ज़िंदगी को जाया कर रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसलम एक दफ़ा जनाजा पढ़ने के लिए गए जनाजे में तखीर थी आप ज़मीन पर तशरीफ़ फरमार सहाबाई कराम भी ज़मीन पर बैठे हुए आपने ज़मीन पर गोलदारा लगाया और फिर एक लकीर जो उस गोल दहरे से बाहर जा रही थी रसोल्ला सल्ला वसलम ने फरमाया ये गोल दहरा इंसान की ज़िंदगी है और ये लंबी लकीर इंसान की ख्वाहिश उम्मीदें जो इंसान लंबी-लंबी उम्मीदें बांध लेता दुनिया में फिर क्या होता है ख्वाहिश बहुत बड़ी लंबी लंबी उम्मीदें बांध ली लेकिन ज़िंदगी का अख्ताम हो गया मौत आ गई और ये सारी ख्वाहिशा इधर की इधर रह गई तो इंसान लंबी लंबी ख्वाहिशात बांध कर अपनी जिंदगी को जाया कर रहा है अल्लाह इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया है ये इंसान को ज्यादा चाहने ने तबाह कर दिया मुझे वो मिल जाए मैं वो भी हूँ मैं मुझे वो भी हासिल हो जाए तो ज्यादा चाहने ने इंसान को हलाक हलाक कर दिया हत्ता जुर्त उमल इंसान कब्रों में पहुँच गया लेकिन अपने नजायज़ ख्वाहिशात को काबू में ना कर सका तो इंसान ख्वाशात में पढ़कर अपनी जिंदगी को जाया कर रहा है जरा माशरे में हम नजर का कबला ये जिंदगी हमें जाया होती हुई नजर आ रही है माशरे में बहुत सारे लोग हैं जो ये समझते हैं शायद मैंने तो मरना ही नहीं है जो मर गया जिसका मैंने जनाजा पढ़ा है बस उसी ने मरना था मैंने नहीं मरना मैंने तो अभी बहुत सारे साल जिंदा रहना है और मोहतर भाई कब्रस्तान ऐसे लोगों से भरे पड़े हैं जो ये समझते थे कि मैं चलता हूँ तो दुनिया चलती है मैं रुक जाऊँ तो दुनिया रुक जाती है अगर मैं दुनिया से चला गया पता नहीं दुनिया का सारा निज़ाम तबाह हो बर्बाद हो जाएगा ना मोहतरम भाइयों कब्रिस्तान ऐसे लोगों से भर गए लेकिन दुनिया का निज़ाम उसी तरह चल रहा है तो इंसान अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर रहा है महज अपनी अना की खातर कि बस मैं हूँ तो बस मैं हूँ इसी तरह बाज लोग फहाशी में पढ़ के अपने ज़िंदगी को ज़ाया इस तरह कर रहे हैं जैसे जवानी मिली इस काम के लिए कि बस जिंदगी है जवानी है ज़ाया कर लो और बाज़ लोग नशे में पढ़ कर अपनी ज़िंदगी को ज़ाया इस तरह कर रहे हैं जिस तरह उसे एक और ज़िंदगी मिलनी है एक जिंदगी है नशे में ज़ाया कर लो एक और मिल जाएगी वो ज़िंदगी अच्छी तरह बसर कर लेंगे तो अलरज माशरे में हमें ये ज़िंदगी ज़ाया होती हुई नजर आ रही है लोगों ने ज़िंदगी को लवारिस बना दिया कोई मकसद ही नहीं ज़िंदगी में जानवरों की तरह बाज़ लोग ज़िंदगी बसर कर रहे हैं जिस तरह जानवर की ज़िंदगी में कोई मकसद नहीं है लवारिस। इसी तरह इंसान ने अपनी ज़िंदगी को लवारिस बना दिया मकसद ही कोई नहीं जिंदगी का अमोतरम भाइयो यही वो ज़िंदगी है इंसान जब इस दुनिया से जाएगा हता हद जामौत ज्यो लाहा इंसान कहेगा मरने के बाद अल्लाह एक मौका दे दे अब मैं अच्छा बंदा बन जाऊंगा अल्लाह एक मौका दे दे मैं देख अमल अल्लाह करूंगा अब कता रहा फरमाते हैं इंसान मरने के बाद ख्वाहिश भी क्या कर रहा है वो ये नहीं कहेगा अल्लाह मुझे वापस भेज दे मेरा इतना बड़ा कारोबार था मैं इतना बड़ा बिजनेसमैन था लाखों करोड़ों का मेरा सिस्टम था मैंने वो जाके चलाना है ना ही वो ये ख्वाहिश करेगा अल्लाह मेरे वालदेन थे मैंने उनके पास जाकर रहना है ना वो ये ख्वाहिश करेगा अल्लाह मेरे बीवी बच्चे थे मैंने उनके पास जाकर रहना है ना सिर्फ एक ख्वाहिश्लियाम अल्लाह दोबारा नेक नेकमल करूंगा अब अच्छी तरह जो है वो ज़िंदगी बसर करूँगा लेकिन मोहतरम भाई वो मौका दोबारा नहीं मिलेगा जो इंसान वहाँ पर मौका मांगेगा वो मौका अब हमारे पास मौजूद है इसलिए अपनी ज़िंदगी को एक मकसद दें कौन सा मकसद जो अल्लाह ने अपने पैगम्बर को हुक्म दिया कि क्या पैगम्बर इन लोगों को बतला दीजिए उन्ना सलाती व वनुसुकी व महिया व ममाती रबीन कि मेरी नमाज मेरी क़ुरबानी मेरा जीना मेरी ज़िंदगी मेरा मरना अल्लाह के लिए है ला शरीक अल्लाह लाबाल का उम्र तो वाना अब्बलमसलमिन ये ज़िंदगी का मकसद है कि सही मानों में मुसलमान बनना ज़िंदगी का मकसद है अगर सही मानों में हम मुसलमान न बन सके तो हमने ज़िंदगी का मकसद जाया कर दिया मकसद ही कोई नहीं जिंदगी का इसलिए मोहतरम भाइयों जिंदगी को बा मकसद बनाए एक हदीस के अंदर आया है नबी रतलाम ने फरमाया मेरे सहाबा क्या तुम जानते हो अल्लाह का हक बंदों पर क्या है साहब कर राम ने कहा अल्लाह रसूल आलम अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जवानते हम नहीं जानते फरमाया अल्लाह का हक ये है कि अंतर अब्ला का हक बंदों पर यह है कि यह उसकी इबादत की जाए वलायुश्री को भी सैया उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराया जाए यह अल्लाह का हक है और आय मेरे साहबा क्या तुम जानते हो बंदों का हक अल्लाह पर क्या है साहब कर राम ने कहा हमने जानते फरमाया बंदों का हक अल्लाह पर यह है कि अगर अल्लाह बंदे अल्लाह का हक अदा करें यानी उसकी इबादत करें तो फिर बंदों का हक अल्लाह के जिम्मे ये है कि अल्लाह ऐसे बंदों को कभी भी जहन्नम के आग में नहीं फेंकेगा यह सही अदीज़ है तो इसके लिए ज़रूरी है कि हम अल्लाह का हक तो अदा करें अगर हम अल्लाह का हक अदा करेंगे तो अल्लाह हमें कभी भी जहन्नम की आग में नहीं फेंकेगा ज़िंदगी का मकसद बना लें कि हमने अल्लाह का हक अदा करना है अगर ये मकसद बन गया तो फिर अल्लाह कभी भी जहन्नम की आग में नहीं फेंकेगा इसी तरह वो एक हदीस आती है ना नबी रईसम जा रहे थे तो वो एक बच्चा था वो बाहर रास्ते में आ गया जिस तरह हमारे यहाँ बाजा छोटा बच्चा हो गली में चला जाए तो माँ भाग के जाती है अपने बच्चे को पकड़ लेती है कहीं कोई बच्चे को हादसा बचे हादसे का शिकार ना हो जाए गाड़ियाँ चलती हैं बाहर तो इसी तरह वो लश्कर आ रहा था नबी अलीसम साथ, साथ थे वो बच्चा रास्ते में आ गया माँ थोड़ी दौड़ी आई अपने बच्चे को पकड़ लिया नबी अलीसम ने पूछा मेरे साहबा क्या ये माँ अपने बच्चे को आग में डाल सकती है साहबा कराम ने कहा नहीं बिल्कुल नहीं ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि ये माँ अपने बच्चे को आग में फेंके तो नबी साद्लाम ने फमाया था इसी तरह अल्लाह भी अपने बंदों को जहन्म की आग में नहीं फेंकेगा क्योंकि अल्लाह माँ से ज़्यादा अपने बंदों से प्यार करता है तो अल्लाह अपने बंदों को कभी भी जहन्नम की आग में नहीं फेंकेगा तो इसके लिए ज़रूरी है हम अल्लाह के बंदे बने तो सही हम अल्लाह के बंदे बनेंगे अल्लाह का हक अदा करेंगे ज़िंदगी का एक मकसद है माहिया व मवा रबालमी ज़िंदगी अल्लाह के लिए जीनी है अगर इस मकसद के लिए हम ज़िंदगी बसर करेंगे तो अल्लाह हमें कभी भी जहन्म की आग में नहीं फेंकेगा। तो मोहतरम भाई जो ये ज़िंदगी कीमती है इसको समझें अमली तौर पर और ज़िंदगी जो है अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए तरीक़े के मुताबिक गुजारें तो यकीनन अल्लाह हमें कल क़यामत के दिन जन्त जैसी नहमत से नवाजेगा व आखिर उदावाना रबी